तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप दूसरों के फंक्शन में फ्री में खाना कैसे खा सकते हो। फिर क्या, स्कूटी उठाकर मैं और मेरा भाई चल दिए अपने मकसद की ओर और हमें दिखा ये घर और यहाँ कुछ तो हो रहा था और इन्होंने तो हमें चेयर भी ऑफर करी और ये तो हमें पहचान ही नहीं पाए। फिर ढोल नगाड़े के साथ ये इन बाबा का स्वागत कर रहे थे और अचानक से ये बाबा कहाँ से कहाँ चले जाते हैं पता ही नहीं चलता। फिर वैसे ही इन लोगों ने हमें कोल्ड ड्रिंक ऑफर करी। फिर एक के बाद एक पकवान हमारे सामने आए ही जा रहे थे और हम भी बड़े मजे से लपेटे जा रहे थे और सच बताऊं तो मुझे बहुत हंसी आ रही थी, पर अब इससे ज्यादा मुझसे ना हो पाएगा। फिर हम दोनों भाई स्कूटी उठाकर चल दिए घर की ओर। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना।